तो देखो ये बात बिल्कुल सच है कि MotoGP में राइडर्स बाइक चलाने से पहले बाइक से गिरने की प्रैक्टिस करते हैं, क्योंकि 300 किलोमीटर पर आवर की स्पीड पे गिरने के बाद इनकी बाइक चकनाचूर हो जाती है। वहीं दूसरी तरफ गिरने के तुरंत बाद ये लोग अपने पैरों पर तुरंत खड़े हो जाते हैं। तो ऐसा कौन सा वरदान है इन लोगों के पास बताऊंगा, मगर उससे पहले अगर आपके पास दिमाग है तो ये बटन दबाओ, नहीं है तो भी दबा दो कौन सा पैसा लग रहा है। उसी के साथ यहाँ क्लिक करके पोस्ट पे बिल्कुल मत जाना, क्योंकि वहाँ आपको मिलेंगे प्रीमियम हेलमेट्स और बाइक की काफी सारी एक्सेसरीज, वो भी अफोर्डेबल प्राइस पर। तो देखो इनकी जान बचाने में सबसे पहला हाथ इनकी कॉस्ट्यूम का होता है। इसमें केवल हेलमेट ही 2 लाख तक और बाकी का सूट 6 लाख तक का आता है। उसी के साथ रेस के दौरान एक सेफ्टी कार भी इनके साथ चलती है, जिसमें हाईली ट्रेन डॉक्टर्स की टीम होती है। और ये कार किस कंपनी की, कमेंट में जरूर बताना।